यहाँ पर देख सकते हैं। अरे नहीं, सिलेंडर फटी है। सिलेंडर फटी है गाड़ी, देख सकते हैं। और ये हुआ है यहाँ पर, एकाएक ब्लास्ट हुआ। ओहो, अरे भैया देख सकते हैं। हाँ, ये देख सकते हैं 50 के आसपास लोग। हाँ हाँ, 50 के आसपास लोग। ओए ओए, मोहन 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 मोहन, ओ मोहन मोहन, अरे चले मोहन। कितना लीजिए भैया, 12-13 गाड़ियाँ यहाँ पे लगी हुई हैं। ब्लास्ट हुआ है इसमें, आईडी ब्लास्ट है या फिर वो होगा। जल्दी यार। लड़का रे। उसमें करेंगे सिलेंडर में अभी कवर क्या करना है। सिलेंडर फट रहे हैं, अभी आग लगी और भी सिलेंडर फट सकता है। पानी क्या है, मारो इसको। कहाँ तक आया, वहाँ तक दिया है पूरा कंप्लीट लगा ना। आपको भी लगा।